हेलो गाइस, तो फिर ये मेरा बिल्ला है जो अभी थोड़ा सा बड़ा हो गया है, तो फिर मुझे इसे छोटा बच्चा करना है। तो फिर तो मेरे पास एक आइडिया है कि तुमने डोरेमोन में देखा होगा टाइम क्लॉक, तो फिर मेरे पास भी ऐसा ही है, मेरे पास है टाइम गाड़ी। तो फिर इसमें अभी डालते नहीं जा हाँ ओके, तो फिर बंद कर देते हैं, थोड़े मिनट बाद मिलते हैं। और थोड़े मिनट हो गए और ओके, तो फिर इसे खोलते अभी देखते हैं बच्चा। ओ माय गॉड, ये तो बच्चा है। वाओ देखो कहीं कितना क्यूट है। ओके, तो फिर ऐसे भी कर लेते हैं। तो फिर जब तक ये अभी बड़ा नहीं होता तो फिर इससे खेल लेता हूँ। मैं इसके खेलने पे बाद